Sarfaraz. She scored 662 marks in this year's meet. Congratulations, Masina. Congratulations, Shafi. Sawyer Bashir. Congratulations, Mani. A huge round of applause for you. For the topper from the Regain Center, so a huge round of applause for you. Congratulations, round of applause for you. Girls from the state of Jammu and Kashmir. With you, Jashmi. Dr. Naveen, sir, director at education, Tasadduk, sir. Director Akash Institute, Mr. Junaid sir, all the faculty members, non-teaching staff, parents and dear students, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My talk is quite brief. I will say, in order to crack anything, you need just two things. One is your consistency and number second is your mind setup. It matters more what your mind setup is. And finally, you achieve things when you work up to that level. That becomes quite simple. After achieving such a good rank, I feel that it was quite simple to do this. And really, it is a simple thing. You may have heard this, that those who dare to imagine the impossible are the ones who break all the human limits. Thank you. मैंने नोटिस किया मोस्ट ऑफ द पर्सपेक्टिव्स ऑफ एग्जाम एंड द सक्सेस ज़्यादातर टच कर दिए ऑलरेडी हर किसी ने अपनी स्पीच में. यूट्यूब चैनल जो भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक था आज का, वो भी माशाल्लाह सर ने कंप्लीट कर लिया. तो एक इंपॉर्टेंट पर्सपेक्टिव जो मुझे लगता है यहाँ पर रखना चाहिए कि हम लोग जो स्टूडेंट्स एक्सेलेंस के साथ परफॉर्म करते हैं नीट में, हर कोई जब हमारे रिजल्ट देखता है तो स्टूडेंट्स जो कि फेस ऑफ रिजल्ट है, सर एक ऐसे इंसान थे जिसके मैं कहूँगा बिग राउंड ऑफ अप्लॉज हो, बस सर एक ऐसे इंसान थे जिनने मेरी पूरी प्रिपरेशन में मुझे अपने बेटे की तरह ट्रीट किया. किसी भी क्लास का एग्जाम देना हो, वसीम सर मेरे लिए हमेशा ओपन रहते थे, हमेशा वसीम सर ने इंश्योर किया मेरी प्रिपरेशन में द बेस्ट. और इसके अलावा जुनैद सर ने तो बोल ही दिया है, मेक श्योर एवरीबॉडी सब्सक्राइब्स टू माय YouTube चैनल, इट्स कॉल्ड नेहाक फार. आई सी यू देयर. थैंक यू. थैंक यू. First, I just figured out that Dr. Naveed is the same person who treated my grandfather for lung cancer. So, like, seeing him today felicitating me, like, I was definitely made for medicine. And yeah, thank you, everybody. And I just like to say that, we have the same study material anybody in Delhi would have. We have absolutely brilliant teachers and problems to sabki life mein hoti hai, theek hai? But please aim for a perfect 720 and don't aim for anything less, because if you set your set your bar high, you will unlock your full potential. Hello, thank you, Akash Institute Administration, who found me suitable to address you today and invited me for this program. So congratulations to all the achievers, and those who are yet to achieve should get inspiration from what they have seen today. As one of the students said, an achievement of a student is not just his achievement. Thanks all the faculty members, all the parents, all the students, Chief Guest Dr. Naveen, and Director of School Education. Thanks for joining us. It's been really a pleasure to see you all here for the felicitation of the students. And in the end, I just want to say one thing that, like I told in the beginning, that there are some moments that we should revel upon, we should look back upon. I believe that this is one such moment which we'll remember afterwards. Assalamu alaikum, main Simra Sikandar from HMT Srinagar. I qualified NEET with 670 and I am the girls topper in JNK. So this time yahan pe Tagore Hall pe felicitation ho rahi hai Akash Institute ki taraf se to all the toppers who made it through NEET in from Rajbagh, Nigin and Rawalpura, and we also have our ex toppers here, and our chief guest is Dr. Naveed Nazir Shah. इट वॉज अमेजिंग बिकॉज आई गॉट टू लर्न अ लॉट ऑफ थिंग्स फ्रॉम माई सीनियर्स. उनने कहा अभी पढ़ाई करती रहनी है, अभी मज़े नहीं उतने पढ़ना है, बट पढ़ाई में ऐसे मज़े ढूंढने. एंड हाँ, अभी डॉक्टर नवीद नज़ीर शाह बात कर रहे हैं, सो या ही इज़ टॉकिंग, ही इज़ एक्चुअली स्प्रेडिंग इंस्पिरेशन. इट्स ओके, इट्स कम्प्लीटली ऑल राइट. ज़रूरी नहीं है फर्स्ट टाइम में हो जाए, हमें डिसाइड करना है हमारा फेट क्या है, वो फिर एक साल में हो, दो साल में हो, तीन साल में हो, कोई इशू नहीं है. जस्ट डोंट लूज बिलीव इन योर सेल्फ एंड कीप प्रेइंग. कंसिस्टेंसी
एंड बिलीव इन अल्लाह सुबहान व तआला. ये दिस वाज अ फेलिसिटेशन सेरेमनी. ये जो नीट में टॉपर्स थे और जिन्होंने क्रैक किया इस साल का नीट, उनको यहाँ हौसला अफजाई के लिए आए थे, सो दैट जो बाकी बच्चे हैं उनको एक इंस्पायरेशन मिलेगी. वी आर थैंकफुल टू आकाश एंड इट्स टीम फॉर इम्पॉर्टिंग सच ए गुड ट्रेनिंग, सच इम्पॉर्टेंट कोचिंग टू द स्टूडेंट्स, सो दैट दे आर एबल टू क्रैक दिस एग्जामिनेशन. बिल्कुल, वी शुड कीप आवर होप्स हाई. हमारे बच्चे बड़े टैलेंटेड हैं, हमारी फैकल्टी बहुत अच्छी है, हमारे रिसोर्स बहुत अच्छे हैं. वी विल एक्सपेक्ट कि इससे अच्छा हम आगे करें. देखिए, ये आकाश एकेडमी जो है इन्होंने ऑर्गेनाइज किया था. फेलिसिटेशन ऑफ ऑल द स्टूडेंट्स हु हैव डन वेरी वेल ड्यूरिंग द नीट एग्जामिनेशन. और इससे एनकरेजमेंट मिलती है उन बच्चों को भी जिन्होंने अच्छा परफॉर्म किया है, और उसके अलावा जो भी एस्पिरेंट्स होते हैं उनको एक इंस्पिरेशन मिलती है कि वो भी आगे जाके जो उनके एग्ज़ाम्स हैं उनमें अच्छा परफॉर्म करें. आकाश के बारे में जस्ट आई केम टू नो कि जो उन्होंने डिफरेंट कोर्सेज फॉर्मुलेट किए हैं, इट्स ऑल ऑन साइंटिफिक बेसिस जो टीचिंग्स हैं, एंड आई थिंक दे आर टीचिंग एट पार विद द बेस्ट इंस्टीट्यूट्स इन द कंट्री. सो दिस इज़ अ गुड इनिशिएटिव. आई थिंक जो हमारे बच्चे हैं जो एस्पायर करते हैं कि जो इन कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स में अच्छा परफॉर्म करे, वो नीट हो, वो IIT के एग्ज़ाम्स हो, GE के एग्ज़ाम्स हो, तो आई थिंक दिस इज़ अ गुड प्लेटफॉर्म फॉर देम एंड दे शुड विजिट एंड इफ दे फील सेटिस्फाइड विद द कोर्सेज एंड जॉइन एंड आई थिंक दे विल परफॉर्म वेल. स्टेशन सर्मनी थी ऑफ आर एक्स टॉपर्स और इस साल के टॉपर्स की, क्योंकि इस साल की अचीवमेंट बहुत ही रिमार्केबल थी और AIR 10 आया हुआ था नीट में और बच्चा सेलेक्ट हुआ था एम्स दिल्ली के लिए. सो दिस टाइम इट वॉज पर्टिनेंट दैट वी फेलिसिटेट आर स्टूडेंट्स एंड रिमेंबर द जर्नी ऑफ द लास्ट 9 ईयर्स, जिस जर्नी के थ्रू हमने बहुत सारे डॉक्टर्स देखे हैं प्रोड्यूस होते हुए. और वी ऑल्सो वॉन्ट दिस पर्टिकुलर मोमेंट थ्रू हाजिक who has scored AIR 10, that a lot of new students, a lot of upcoming students get inspired. So I think this function would probably serve to do that, that a lot of students who are currently studying in 12th class get inspired and now feel that AIR of under 100 is realistically possible for Kashmiri students. Every came to know that Hazik is the first person after more than 3 decades who has been enamored in the top 10 list in the country. So what shall we expect in coming years? जब से रिज़ल्ट आया है जी, जब रिज़ल्ट आया उसके अगले दिन से ही हमें ये रियलाइज़ हो गया कि ये जो एक्सपेक्टेशंस है उसका बार बहुत हाई सेटअप हो गया. तो अगर इस साल AIR 10 है या एक बच्चा 700 के ऊपर है, तो दिस शुड नॉट सीम लाइक अ फ्लूक. नेक्स्ट ईयर वी शुड ऑल्सो बेटर दिस रिज़ल्ट एंड सी मोर स्टूडेंट्स अबाउट 700.